हेलो गाइस, रोटी सब्जी गरम गरम खाना। ये है छोटे से बंदर। चलो खाना। इंसान रोटी सब्जी चूहे से क्या? भाई इंसान से क्या? दो चूहे से मिनट क्या? खाना ये वाले बच्चे। चलो रोटी सब्जी बोलो, खाना आ गया बढ़िया, 50 का 1 प्लेट है खाना। चावल होता था खा लेते बिरयानी। अरे मिर्चा दो बिरयानी मत खाना, कंट्रोल की बिरयानी मिलेगी आगे चल के। हाँ सरकारी चावल मिलेगी 1 रुपए किलो वाले आगे। ना रोटी सब्जी नमक नमक